किसी गांव में एक बड़ा ही सुंदर गणेश जी भगवान का मंदिर था। मंदिर के पास एक छोटी सी नदी बहती थी और उसी नदी के किनारे एक छोटी सी लड़की रहती थी। उसका नाम था लक्ष्मी। वह बहुत ही प्यारी और मासूम थी, लेकिन उसके पास कोई भी सखा या दोस्त नहीं था। एक दिन लक्ष्मी ने सोचा कि वह गणेश जी के मंदिर में जाकर प्रार्थना करेगी। उसने अपने मन में निश्चय किया कि उसके पास एक दोस्त होगा जो उसके साथ खेलेगा और बातें करेगा। लक्ष्मी ने मंदिर की ओर बढ़ते हुए कदम बढ़ाए। वह गणेश जी की मूर्ति के सामने पहुंची और अपनी मन्नत मांगने लगी। भगवान गणेश जी, मुझे एक सच्चा और वफादार दोस्त दे दीजिए। लक्ष्मी ने अपने मन में प्रार्थना की। वहां उसकी प्रार्थना को सुनकर गणेश जी के चेहरे पर मुस्कान आ गई। उन्होंने लक्ष्मी की प्रार्थना सुनी और उनका मनोकामना पूरी करने का निर्णय किया। लक्ष्मी ने प्रार्थना करने के बाद मंदिर से निकलकर अपने घर की ओर चल दी। रास्ते में उसने अपने मन की खुशी को छुपाया और बहुत खुश थी कि गणेश जी ने उसकी प्रार्थना सुनी। कुछ दिन बाद लक्ष्मी को अपने पास एक बड़ा और मोटा खरगोश मिला। वह खरगोश बहुत ही खुशनुमा और मित्र भाव से लक्ष्मी के साथ रहने लगा। लक्ष्मी बहुत खुश थी कि उसकी प्रार्थना सुनकर गणेश जी ने उसे एक सच्चा दोस्त दिया है। दिन बीतने के साथ साथ लक्ष्मी और खरगोश की दोस्ती और गहरी हो गई। वे हमेशा साथ खेलते, बातें करते और एक दूसरे के साथ समय बिताते। एक दिन लक्ष्मी और खरगोश नदी के किनारे खेल रहे थे। लक्ष्मी ने नदी में गिर गई और पानी में डूबने लगी। खरगोश ने तत्काल अपने पैरों से पानी में छलांग लगाई और लक्ष्मी को बचा लिया। लक्ष्मी ने खरगोश के इस साहसिक कार्य के लिए उसकी बड़ी सराहना की। खरगोश के साहस ने लक्ष्मी की आंखों में गणेश जी की भक्ति की नई किरणें जगाई। वह समझ गई कि गणेश जी महाराज उसकी प्रार्थनाओं को सुनते हैं और उन्हें पूरा करते हैं। लक्ष्मी और खरगोश की इस घटना ने उनकी दोस्ती को और भी मजबूत कर दिया। वे अब एक दूसरे के लिए हमेशा सहायक और साथी बने रहे। उनकी यह अद्वितीय दोस्ती और गणेश जी महाराज की कृपा ने उनके जीवन को और भी सुंदर बना दिया। तो दोस्तों, ये थी खरगोश और लक्ष्मी की अनोखी कहानी। आपको यह कहानी कैसी लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। कहानी सुनने वाले, हुकारा भरने वाले सबकी गणेश जी महाराज मनोकामनाएं पूरी करे। तो प्रेम से बोलिए, गणेश जी भगवान की जय हो।